तो हेलो दोस्तों, कैसे आप सब लोग। उम्मीद करता हूँ सब बढ़िया होंगे। तो गाइस, आज की इस वीडियो के अंदर मैं जो ये कंप्यूटर स्पीकर्स को रिपेयर करने वाला हूँ। तो फ्रेंड देख सकते हैं यहाँ पर जो है इसमें जो सर्किट लगा हुआ है, इस पर जो आईसी लगी हुई है वो जल चुकी है। तो फ्रेंड्स यहाँ पर जो आईसी चेंज नहीं होगी, इसलिए हमें पूरा डायरेक्ट बोर्ड ही चेंज करना होगा। तो फ्रेंड देख सकते हैं यहाँ पर पैम 8403 वाली लगी हुई है आईसी, जो कि फ्रेंड्स काफ़ी फेमस वाला बोर्ड है। तो मैं आपको दिखा देता हूँ कौन सा वो बोर्ड है। तो देख सकते फ्रेंड्स, ये रहा। तो इसी फ्रेंड्स को मैं इसमें कनेक्ट करके दिखाने वाला हूँ कि आपको किस तरीके से कौन सा कनेक्शन कहाँ पे करना है इसमें। तो जैसे सबसे पहले जो है इसके वायर इसको जो है डिस्कनेक्ट कर लिया इसके वायर से। तो यहाँ पे यूएसबी और ऑक्स केबल है। तो देख सकते हैं ये रहा। तो फ्रेंड्स अब यहाँ पे जो है कनेक्ट करके दिखा देता हूँ। नीचे की 3 वायरें आपकी ऑक्स की हैं और रेड और ब्लू आपकी सप्लाई की हैं जो यूएसबी पे लगेंगी। तो फ्रेंड देख सकते हैं सबसे पहले जो आपको कनेक्ट करके दिखा देता हूँ कैसे करना है। तो फ्रेंड देख सकते हैं ये दो आप लोगों को दिख रही होगी, ग्रीन वाली लेफ्ट की है एंड रेड वाली राइट की और ब्लैक वाली ग्राउंड की। और फ्रेंड देख सकते हैं ये रेड और ब्लैक साइड में है, ये आप लोगों की यूएसबी के लिए है। तो फ्रेंड्स मैं आपको कनेक्ट करके दिखा देता हूँ पहले। तो फ्रेंड देख सकते हैं मैंने जो इस तरीके से यहाँ पे कनेक्ट कर दिया है। दो स्पीकर के लिए लेफ्ट और राइट में आपको अलग से मिल जाएंगे। एंड देख सकते हैं यहाँ पे आपको ऑक्स के लिए और 5 वोल्ट यहाँ पे जो है आपको यूएसबी के लिए। तो मैं आपको यहाँ पे जो है साइड में फ्रेंड्स आप लोगों को वो भी देता हूँ इसका डायग्राम, जिससे आप लोग अगर यहाँ पे आप सुना रहा हो तो आप यहाँ से इसको स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं। तो फ्रेंड देख सकते हैं कुछ तरीके से कनेक्ट करना है एंड आपको 5 वोल्ट ही देना है यहाँ पे, जो कि आपका 5 वोल्ट का चार्जर होता है। तो फ्रेंड देख सकते हैं जो मैंने यहाँ पे कनेक्ट करके आपको चार्जर सप्लाई करके दिखा देता हूँ किस तरीके से चल रहा है अब ये। तो फ्रेंड्स आज की वीडियो में बस इतना ही। वीडियो पसंद है वीडियो को लाइक कर देना एंड चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब करना। तो मैं मिलता हूँ आपसे अगली वीडियो में, जब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।